So this was the drone shot from the Raja Seth viewpoint. It's a perfect place to start your day. Pura shahar dikhta hai, clouds and everything. Now we are moving ahead. It's a day 2 in Coorg and we are going to some coffee plantation and we'll see how coffee is grown and it's going to be an amazing day. So this is the coffee plantation area. Its name is Mercara Gold State. एक रोबस्टा, एक अरेबिका, एक लीबेरिका. लीबेरिका छोड़ जी आपको कहाँ मिलता नहीं. कभी-कभी एक-एक प्लेस पे रेयर कॉफी. आपको ज़्यादा मिलता अरेबिका और रोबस्टा. ये दो मिक्स करके आपको सब कप बनाता है. इंस्टेंट कॉफी, फिल्टर कॉफी, नेस्ट कॉफी, सब ये दो को मिक्स करके बन सकता है. मार्च अप्रैल में कॉफी का पूल व्हाइट पूल आता है. व्हाइट पूल आने का ड्राइयर्स होता है. ड्राइयर में कहते हैं छोटा दाना होता है. ये छोटा दाना के धीरे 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 बड़ा होता है. बड़ा होने के बाद रेड होता है, पकता है. पकने के बाद कहते हैं हमारे तोड़ता है. तोड़ के सन में के ड्राई कराता है. ड्राई करने के बाद में कूरिंग वर्क्स में बेचता है. कूरिंग सबका छिलका हल्का होता है, बीन हल्का होता है. बस ग्रेड होता है ए बी सी ग्रेड. बाद में लेके आता है रोस्ट कराता है. अरबिका माइल्ड रोबस्टा स्ट्रांग. अरबिका प्लांट का लाइफ 40-45 ईयर्स. रोबस्टा 100 ईयर्स. एक साल एक क्रॉप आता है. नवंबर 20 के ऊपर पिकिंग चालू होता है. फरवरी 1 वीक तक रहता है. बाद में खत्म हो सकता है. एक नया प्लांट लगाने के बाद में 4 साल बैठ जाना. 5 ईयर्स बाद आपके नहीं ईयरली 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 क्रॉप होता है. फर्स्ट क्रॉप इज 5 वन प्लांट से आपको 7 के जी 5 के जी 4 के जी वन प्लांट एक कॉफी पाउडर. कॉफी पाउडर नहीं बीन्स प्रून. बीन्स प्रून थोड़ी के ड्राई होने के बाद में आपका 3-4 के जी 5 के जी का सकता है. पाउडर छिलका निकलने के बाद में आपको कहते हैं 2 के जी आ सकता है. बस हाँ छिलका मिश्री में डाल के छिलका निकालने रोस्ट करने के बाद में आता है. अब 1 के जी डालना 800 ग्राम मिलता है. 1 किलो 800 ग्राम मिलता है. ये पकी हुई कॉफी है. इट टेस्ट निकलने के बाद टाइप होता है. हाउ इज द टेस्ट. इट्स वेरी स्वीट एक्चुअली. स्वीट स्किन निकलने का टाइप होता है. बीन्स दिस इज हाउ द कॉफी बीन लुक्स आफ्टर द टेकिंग ऑफ स्किन. ओह एंड देन दे ड्राई इट अप. हां दे ड्राई इट अप. Next location. Which I don't know. Veda knows. Veda, where are you going? हम किधर जा रहे हैं? दुबारे. Feels
like I've struck a gold mine. With your hand in mine, our love came alive, we've still got. So, देखो इसमें बोट से जाना पड़ता है एंड ये बोट में जाने के लिए लाइन है और इस लाइन में हमें लगना है. Hey Veda, you are here? Yeah, I'm here. What you are doing? Nothing. Oh my god. I finally met you here also. इधर रिवर राफ्टिंग भी होती है. See those elephants. They are preparing the food. गेहूँ है, दाल है. So Praveen, did you like this place? I loved it. All the elephants and this, see that single tusk elephants. Veda तो जब से आई है तब से फोटो खिंचाने पे है. फोटो से फोटो. So this was the beautiful Dubare elephant cave. After Mandal Patti, this is the second best place in Coorg to visit. So Mandal Patti is a must go. It's all together different experience, and coming to this Dubare elephant camp is also a different experience. Now only one place is left to visit, that is the monastery, and after that we'll head towards Bangalore. So finally I'm at the last location of this Coorg trip and it has been an amazing journey so far. So अभी हम एक monastery में आए हैं. I didn't knew कि non-Himalayan regions में भी monasteries होती हैं. So I was surprised to know that. तो अभी अंदर जाते हैं और देखते हैं यहाँ की monastery कैसी है. और यहाँ की monastery को people usually call golden temple of Coorg. So let's go and see how the golden temple of the Coorg looks like. So there is a bad news. We didn't get the permission. We didn't get any permission for flying drones. So we'll just manage with this camera, shoot some videos. Yaar, Ladakh mein allow kar dete hain. There are fees, 500,000 rupees in Ladakh monasteries where you can fly drones. Magar yahan Coorg mein they don't give permission. Wo so raha tha, jo security officer tha, kya to nahi dunga. Bas nahi dunga. So it's prayer time, and the monks are coming. These are monks. So they are coming to offer prayer. Lord Buddha.
सो दिस वॉज नामरोलिंग मोनेस्ट्री और यहाँ पे बहुत मॉन्क्स थे. मैं लद्दाख गया था वहाँ इतने मुझे मॉन्क्स देखने को नहीं मिले थे जहाँ यहाँ पे मुझे प्रेयर करते टाइम देखने को मिले. और अच्छी मोनेस्ट्री है, अगर आप कूर्ग में हो तो यहाँ विज़िट कर सकते हो. और अब हम क्या करेंगे, अब हम कुछ खाएंगे और अब बेंगलोर की तरफ निकलेंगे क्योंकि रात में मुझे बेंगलोर से पुणे जाना है. और ये जो वीकेंड था ना यार, ऐसा वीकेंड मैं चाहता हूँ मेरा, जो ऐसा हर वीकेंड जाए ना ऐसा जाए, कोई नई जगह एक्सप्लोर करने को मिले. मगर दैट्स अ विश और ये टफ भी है. सो यस, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, ये पूरा कूर की जो वीडियोस आपको मैं दिखाऊंगा अब तक अपलोड कर चुका हूँगा, अगर आपको अच्छी वीडियो लगी तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर एंड सब्सक्राइब दिस चैनल एंड आई विल सी यू सून. टिल देन टेक केयर, बाय बाय.